sum of n sequence sum पर निकालो function के जरीए जैसे मैं डाला 5 तो 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 का जोग ठीक है मैं डाला 10 तो 1 से लेकर 10 तका जोग और सब पिल है screen pattern होते हैं कहेगा limit डालो मैं डाला सब वो 5 5 को इसको राउट होगा limit नाम के variable को sum function में जाओ साथ में limit variable यानि limit argument को लिखे जाओ यह जो limit argument के अंदर value हो मालो 5 है वो जाके किसको assign होगी n को यह को define करके function start हो गया जिसके मैं जोड रहे हो उस variable का नाम S है ठीक है उसको मैंने initialize करते है 0 formula तो लेगा एक से लेकर value थी 5 एक से लेकर 6 तक यानि अब 6 लिखने से control एक से लिख़ पांस तक ज़र लेगा अगर मैं 5 लिखता हूँ तो एक से लिख़ चार तक कर जोड़ करता है यानि variable i को पहले value assign होगी 1 यह follow loop रहन होगा फिर iq value जागी 2 क्योंकि step नहीं लिखा एडर तो step 1 माना जाता है यानि iq value जागी 2 फिर यह follow loop रहेगा फिर iq value जागी 3 ऐसे करते करते iq value जागी 5 तक 6 पर तो इसको exit होना है तो iq value जाग बन हुई इसको s में जोड़ा फिर iq value लोग 2 जागी उसको भी s में जोड़ा फिर iq value जी ती में जोड़ा तो यानि एक से लिए पास तका जोड़ आप किस variable डाले हो S में जब यह फॉलूद खतम होगा तो S के अंदर आपका जोड़ होगा एक से लिए पास तका यहां जो भी आपने limit डाली है return S का मतलब है यह वापस main function में जाओ और यह value जो return हो रही है वो किस variable का उसन होगी left-hand side वाले variable को यही total को sum of first 5 sequence numbers is total total के अंदर जो अंसर होगा आप limit कुछ भी डालोगे 10 डालोगे तो आगा sum of first 10 sequence numbers is यह ठीक है यह मैंने question इसमें कराया क्योंकि हमेशा एक्जाम में आता है factorial लिका लो function के जरीए और factorial का होता है जैसे मैं एक से 5 तका जोड़ कर रहा हूँ multiply करो तो एक से 5 तक का तो factorial 5 का हो जाएगा मैंने डाला 6 तो एक से लिगा 6 तक का जो गोणा होता हो वो factorial होता 6 का तो यह question में आपको हम्द के लिए दूँगा कि factorial लिका लो पर यह sum का question का answer देख लिए लिमिट डाले को बुला मैं डाला 5 sum of first 5 sequel number is 15 मैं फिर run करता हूँ limit डालो मैं डाला suppose 10 sum of first and sequel number is 55